नमस्ते जी, सबको प्रणाम जी। तो जिन लोगों को इस विंटर सीजन में कफ एंड कोल्ड की बहुत ज़्यादा समस्या रहती है, अब देखते हैं बहुत सारे लोग अपने नाक पे रुमाल लगा के दिन भर परेशान रहते हैं मतलब, तो क्या करें। ये बहुत ही बढ़िया है कि अपने लंग्स की कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए हमें क्या करना है कि भस्त्रिका प्राणायाम करना है और अपना एक नाड़ी शोधन प्राणायाम करना है। भस्त्रिका प्राणायाम में आपको श्वास लेना है और श्वास को बाहर छोड़ना है। आप सिंपल से बैठे हुए अपनी जगह पे ऐसे अपने इस तरह से अपनी वायु मुद्रा का चयन करें हाथों में, कमर गर्दन सीधी, आंखें बंद करें और श्वास लेना, श्वास को बाहर छोड़ना ऐसे। 2.5 सेकंड में अपने डायफ्राम में श्वास को भरना है, 2.5 सेकंड उसको बाहर रिलीज करना है, यानी कि इक्वल फोर्स लेने और छोड़ने का आपको होना चाहिए ऐसे। एक तो ये प्राणायाम करना आपको कम से कम 2 मिनट से लेकर 5 मिनट का अभ्यास करें। दूसरा आपका नाड़ी शोधन प्राणायाम जी, इसका रेशो रहेगा 5:5:5। 5 सेकंड में श्वास लीजिए, 5 में रोकिए, 5 उसको बाहर छोड़िए ऐसे। नमस्ते, प्रणाम। आपके लंग्स स्ट्रांग होंगे, आपको कफ एंड कोल्ड की समस्या से आप हमेशा के लिए मुक्ति चाहते 2 प्राणायाम जरूर करें। हरे कृष्ण।